फैक्ट नंबर 1, एक हंस के शरीर में 25,000 से भी ज्यादा पंख होते हैं। फैक्ट नंबर 2, आपने शेर की दहाड़ तो सुनी होगी, लेकिन क्या आप जानते हैं कि एक शुतुरमुर्ग शेर से भी ज्यादा तेज आवाज में दहाड़ सकते हैं। फैक्ट नंबर 3, स्टारफिश मछली के पास 8 आंखें होती हैं। फैक्ट नंबर 4, तोते की कुछ प्रजातियां कीड़े मकोड़े भी खाती हैं। फैक्ट नंबर 5, झींगा मछली का खून नीला होता है। फैक्ट नंबर 6, जितने भी शाकाहारी जानवर हैं वह मुंह से पानी पीते हैं, और जितने भी मांसाहारी जानवर वे अपनी जबान से चाटकर पानी पीते हैं। फैक्ट नंबर 7, जिराफ के दिल का वजन लगभग 12 किलो होता है। फैक्ट नंबर 8, दुनिया भर में बांस की 60 से ज्यादा प्रजातियां हैं।